Welcome back to my YouTube channel. Friends, my name is Sarita Upadhyay. I am from Gujarat. फ्रेंड्स, यहाँ मैं अपनी IVF के ट्रीटमेंट की जर्नी शेयर करती रहती हूँ, तो मैं आशा रखूँगी कि आप मुझे सपोर्ट करेंगे। तो फ्रेंड्स, मैं यही कहने आई हूँ आज वीडियो में कि अभी मेरा एम्ब्रियो ट्रांसफ़र का डेट थोड़ा बहुत डॉक्टर ने बोल दिया है कि मार्च के एंडिंग में करेंगे, लेकिन क्या एम्ब्रियो ट्रांसफ़र जब हमारा करना होता है तो सर्दी, खांसी या बुखार नहीं होना चाहिए। अगर सर्दी, खांसी या बुखार होता है तो डॉक्टर ये साइकिल को कैंसिल कर देते हैं और हमारा एम्ब्रियो ट्रांसफ़र नहीं करते। इसकी वजह ये होती है कि हमारे बॉडी में सर्दी, खांसी, अगर फीवर है तो वो एक इशारा करती है कि हमारा नर्वस सिस्टम कम हो गया है, मतलब जो हमारी बॉडी है वो अभी कैपेबल नहीं है एम्ब्रियो ट्रांसफ़र करने के लिए। वो एक इन्फेक्शन मानते हैं और उस टाइम पे वो लोग सर्दी, खांसी या फीवर होता है तो एम्ब्रियो ट्रांसफ़र नहीं करते। डॉक्टर का यही मानना होता है कि अगर आपको सर्दी, खांसी, फीवर है, अगर ट्रांसफ़र होता है तो वो IVF की साइकिल फेल हो सकती है और IVF का ट्रीटमेंट नहीं करते, क्योंकि अगर एम्ब्रियो ट्रांसफ़र करते हैं तो वो चिपकता नहीं है। वो इन्फेक्शन की वजह से, वो एक जात का इन्फेक्शन मानते हैं और उसकी वजह से हमारा IVF फेल हो जाता है, तो हमारा एम्ब्रियो नहीं चिपकता और वो लोग एम्ब्रियो ट्रांसफ़र नहीं करते। तो मुझे स्ट्रिक्टली वार्निंग है कि मुझे सर्दी, खांसी या फीवर इस महीने, मार्च महीने में नहीं होना चाहिए। अगर थोड़ा भी हो गया कोल्ड कॉफ या फीवर तो वो लोग मेरा एम्ब्रियो ट्रांसफ़र नहीं करेंगे। तो अगर आपका भी एम्ब्रियो ट्रांसफ़र करवा रहे हैं तो आपको सर्दी, खांसी, फीवर नहीं होना चाहिए। और एक बात मुझे डॉक्टर ने बोली है जो मैं आप सबको बता दूं कि मुझे फ्रीज़ का ठंडा पानी, फ्रीज़ का कुछ भी ठंडा, मीठा, पैकेट बंद फूड और जिससे मुझे सर्दी, खांसी होती है वो सब कुछ मुझे बंद करवा दिया है। खास करके आइसक्रीम, ठंडी छाछ, लस्सी, वो सब कुछ बंद करवा दिया है, क्योंकि वो सब खाने से अगर मुझे खांसी या गला में हिचकिच होती है या गले में टॉन्सिल हो जाता है तो मेरा एम्ब्रियो ट्रांसफ़र नहीं होगा। तो अगर आपको भी IVF करवा रहे हैं तो आपको ध्यान रखना है कि आपको सर्दी, खांसी नहीं होनी चाहिए। आई होप वीडियो अच्छी लगे, सपोर्ट कीजिएगा। तब तक मिल